जय हिंद दोस्तों। असम राइफल भर्ती 2021 हवलदार क्लर्क की पोस्ट को लेके बहुत सारे लड़के कंफ्यूज हैं कि दौड़ के बाद ही क्या टाइपिंग टेस्ट होगा, दौड़ कब होगी, क्या टाइपिंग सर्टिफिकेट भी लगेगा। दोस्तों, सारी कन्फ्यूजन मैं आज आपकी इस वीडियो में दूर कर दूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। आपका दोस्तों सबसे पहले 5 किलोमीटर की रनिंग होगी 24 मिनट में, और उस दिन आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी होगा। और आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाएगा, पीएसटी पीईटी क्लियर हो जाएगा, तो आपका टाइपिंग टेस्ट उसी दिन होगा। जी हाँ दोस्तों, आपका टाइपिंग टेस्ट उसी दिन होगा। दौड़ निकालने के तुरंत बाद ही, 1-2 घंटे बाद ही आपका टाइपिंग टेस्ट होगा। टाइपिंग टेस्ट के लिए आपको अलग से नहीं बुलाया जाएगा। टाइपिंग टेस्ट क्लियर होने के बाद आपको रिटर्न के लिए बुलाया जाएगा। टाइपिंग टेस्ट में अगर आप पास हो जाते हैं तो आपको रिटर्न के लिए बुलाया जाएगा। ओके। और उसके बाद आपका मेडिकल होगा। और एक ज़रूरी बात, और आपको कंप्यूटर सर्टिफिकेट भी अपलोड करना है। फॉर्म अप्लाई करते वक्त कंपलसरी है। अगर आपके पास एडीसी है, डीसी है, आपने कंप्यूटर कहीं से भी सीखा होगा, अगर आपके पास कोई भी सर्टिफिकेट हो तो आप अपलोड कर सकते हो। और आपको कोई डाउट है, कुछ क्वेश्चन पूछना है, तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो। मैं आपको सारा जवाब दूंगा आपके सारे कमेंट का। और दोस्तों, आप इस चैनल पर नए हो तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो और आगे तक शेयर करो। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।